अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मेरा नाम है मोहम्मद आदिल और आप देख रहे हैं क्रिएटिव स्टूडियो। आज मैं आपको ऐसे 7 जानवर दिखाने जा रहा हूं जो अपने कलर की वजह से बहुत ही ज़्यादा यूनिक समझे जाते हैं। तो चलते हैं अपनी वीडियो की तरफ। मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक कर दें ताकि आपको मज़ीद इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जल्द अज जल्द मिल सके। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।